नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर आशा। आयुर्वेद की हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूं मेरे अपने अनुभूति योगों की श्रृंखला में मैं बताती हूं आपको एक पाउडर, एक चूर्ण। ये तालिसादी पाउडर है, तालिसादी चूर्ण है। अगर किसी को सूखी खांसी है तो तालिसादी चूर्ण की आधी आधी चम्मच सुबह, दोपहर, शाम, रात को शहद के साथ लेने से सूखी खांसी में 3 दिन में आराम मिलता है। नमस्कार।